So good afternoon and welcome to this online lecture, Mechatronics online lecture. We are in unit number 4, Digital Logic. And from yesterday, we have started the topic of logic gates. Okay. Yesterday, we have seen the complete classification of the logic gates. Logic gates are the basic building block of any digital circuit. So any circuit which is involved in arithmetic and logical operations, so gate or logic gate is a basic building block of any digital logic circuit. कोई भी जो circuit है जो कि dedicatedly involved है logical operations में, arithmetic operations में, तो उसमें जो basic building block रहता है वो क्या रहता है? Gate रहता है. कल हमने गेट के क्लासिफिकेशन देखा. लॉजिक गेट्स आर क्लासिफाइड इनटू 3 कैटेगरी, बेसिक गेट्स, यूनिवर्सल गेट्स एंड स्पेशल गेट्स. सो एग्जांपल्स ऑफ बेसिक गेट्स आर नॉट गेट, देन एंड गेट एंड ऑर गेट. एग्जांपल्स ऑफ यूनिवर्सल गेट्स आर NAND gate and NOR gate, and examples of some special gates are exclusive OR and exclusive NOR. So these are the total 3 plus 2 5 5 plus 2 7, so total 7 gates are there, and any logical circuit is made up of the combination of these 7 gates only. उसमें से हमने कल जो है NOT gate cover किया था. So NOT gate का symbol क्या है, उसका circuit, logical circuit क्या है, उसका boolean expression किस तरह से represent किया जाता है, उसका truth table हमने बनाया था, और उसका टाइमिंग डायग्राम नहीं देखा. टाइमिंग डायग्राम बहुत इजी है, तो आज जितने भी गेट्स देखेंगे उसके टाइमिंग डायग्राम्स हम देखेंगे, और ये टाइमिंग डायग्राम देख के आप कल के जो दो गेट्स है, नॉट गेट और एंड गेट, ये दोनों के टाइमिंग डायग्राम आराम से आप बना सकते हो. ठीक है, तो उसके टाइमिंग डायग्राम्स, क्योंकि कभी कभी एग्जाम में पूछा जाता है कि ड्रॉ द टाइमिंग डायग्राम ऑफ से नॉट गेट और नॉर गेट एक्सेट्रा एक्सेट्रा. So in that case, you should know what is timing diagram. So आज के इसमें हम इसके timing diagrams भी इसके देखेंगे. So NOT और AND gate, ये दो gates जो है वो कल cover हो गए थे, तो आज चालू करते हैं OR gate से. Okay? So today we'll see OR gate. Now first we'll see the symbol of OR gate. OR gate का सिंबल ये थोड़ा सा ऐसा रहता है जैसा एरो हेड जैसा रहता है, एरो हेड रहता है, कोई भी एरो का ऐसा ऐसा हेड रहता है. तो ये जो एरो हेड है, ये एरो हेड जैसा इसका सिंबल है. इसको कंप्लीटली ट्रायंगल नहीं बनाना, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ट्रायंगल बनाते हैं. ट्रायंगल नहीं बनाना, this is second curve and this is third curve. This is not a straight line, these are the three curves, first curve, second curve, third curve. So it is a triangle kind of a structure or triangle kind of a symbols, but in that triangle there are not three lines, there are three curves. So this is the symbol, and there are two input can be two input or three input or four input, or you can take n number of inputs. Okay, input lines are connected on the left side, and output line, this is the output. So assume the two inputs as A and B. So A and B, these are the two input, and output is represented by Y. So output
आउटपुट आर ऑलवेज रिप्रेजेंटेड बाय वाई. सो दिस इज अ सिंबल. देन वी विल ड्रॉ द सर्किट डायग्राम. सो दिस इज पावर सप्लाई पॉजिटिव नेगेटिव. These are the two switches. Okay. So this is power supply positive, negative, and here the two switches or the two input A and B, they are arranged. That AND gate circuit diagram, the two switches were arranged in series. So here the two switches are arranged in parallel. This is the LED which represents the output Y. This LED represents the output. If the LED glows, that means the output is 1, and if the LED doesn't glow, that means output is 0. Okay. तो ये आउटपुट को रिप्रेजेंट करने के लिए यहाँ पे एक एलईडी यहाँ पे लगाई है. नाउ इमेजिन व्हेन बोथ द स्विचेस, दिस इज स्विच ए एंड दिस इज स्विच बी. अगर स्विच ए और स्विच बी ये दोनों अगर ओपन है, ये दोनों ओपन है, तो एलईडी ग्लो होगी क्या? नो, एलईडी ग्लो नहीं होगी क्योंकि सर्किट कनेक्ट नहीं हुआ है. सर्किट यहाँ पे ब्रेक हो गया है, सर्किट यहाँ पे ब्रेक हो गया है. तो अगर स्विच ए ओपन है, स्विच बी ओपन है, इसका मतलब स्विच ए जीरो है, स्विच बी जीरो है, तो आपको आउटपुट भी क्या मिलेगा? जीरो मिलेगा. एलईडी ग्लो नहीं होगी, इसका मतलब आउटपुट क्या मिलेगा? जीरो मिलेगा. नाउ इमेजिन अ केस इन विच स्विच ए इज क्लोज्ड. स्विच ए जो है वो क्लोज है, स्विच बी जो है वो ओपन है. इस केस में एलईडी ग्लो होगी क्या? यस सर. इस केस में एलईडी ग्लो होगी क्योंकि यहाँ पे सर्किट कंप्लीट हो गया है. ये जो करंट सप्लाई है पॉजिटिव टू नेगेटिव, ये यहाँ से होते हुए जाएगा और आपको आउटपुट में एलईडी ग्लो मिलेगी, यानी आउटपुट में 1 मिलेगा. सो इफ ए इज 1 and B is 0, in that case you will get the output as 1. So यहाँ पे साथ में हम truth table भी बना लेते हैं. So truth table में जो दो input है, तो inputs input में दो है, A and B, और यहाँ पे output है which is represented by Y. So when A is 0, B is 0, output is 0. When A is 1, B is 0, output is 1. Now consider another case. Now switch A is open, switch B is closed. So tab LED glow hogi kya? Yes sir. एलईडी ग्लो होगी क्योंकि सर्किट जो है वो कंप्लीट हो गया है, करंट सर्किट में से फ्लो होगा और एलईडी जो है ग्लो होगी. दैट मींस इफ ए इज 0, बी इज 1, हियर आल्सो यू गेट द आउटपुट. एंड कंसीडर द फोर्थ केस, फोर्थ एंड द लास्ट केस, दैट ए इज क्लोज्ड, बी इज क्लोज्ड. ओके, ए भी 1 है, बी भी 1 है, तो उस केस में एलईडी ग्लो होगी क्या? Yes, उस केस में भी एलईडी ग्लो होगी क्योंकि सर्किट कंप्लीट हो गया है. उस केस में भी आपको आउटपुट जो है ये मिलेगा. तो ये और गेट का लॉजिकल सर्किट है और ये इसका ट्रूथ टेबल है. अब लुकिंग एट द इनपुट वैल्यूज एंड द आउटपुट वैल्यूज, कैन बी एस्टैब्लिश द रिलेशन बिटवीन आउटपुट एंड इनपुट. जीरो जीरो यहाँ पे जीरो है, वन जीरो वन,
0 1 1 and 1 1 1. तो यहाँ पे जो बुलियन एक्सप्रेशन है वो y इज इक्वल टू a प्लस b. ओके, सो दिस इज द बुलियन एक्सप्रेशन. ठीक है, क्योंकि 0 प्लस 0 इज 0, 1 प्लस 0 इज 1, एंड 0 प्लस 1 इज 1, एंड 1 प्लस 1 इज 1. तो ये जैसा हमने बाइनरी अरिथमेटिक में देखा था उसी हिसाब से नहीं है, लेकिन इसका जो बुलियन एक्सप्रेशन है, ये बुलियन एक्सप्रेशन ये है, y इज इक्वल टू a प्लस b. ओके, अब इसका टाइमिंग डायग्राम देखते हैं. अब ये जो ट्रूथ टेबल है, टाइमिंग डायग्राम यानी क्या है, ये एक प्रकार का ग्राफ है. इसमें एक्स एक्सिस पे क्या है, टाइम है टी, एक्स एक्सिस पे क्या है, टी है, और वाई एक्सिस पे द इनपुट वोल्टेज है, यानी इनपुट वैल्यूज है. ये इनपुट वैल्यूज ए एम बी. ठीक है, ये ए का इनपुट है, ये बी का इनपुट है, और यहाँ पे y एक्सिस पे आउटपुट है y, कैपिटल y, और x एक्सिस पे तीनों में t है. अभी a का पहला इनपुट क्या है, जीरो, तो ये जो है ये जीरो है, एंड a इज जीरो, एंड b इज जीरो, b इज ऑल्सो जीरो, तो आउटपुट में आपको क्या मिल रहा है, जीरो मिल रहा है. यहाँ पे जीरो पे हॉरिजॉन्टल लाइन आएगी, यहाँ पे जीरो पे हॉरिजॉन्टल लाइन आएगी, और आउटपुट में भी जीरो पे हॉरिजॉन्टल लाइन आएगी. नाउ सेकंड रो में क्या हो रहा है, ए वन पे, तो ए यहाँ पे ए क्या है, हाई है, ए हाई है, हाई लो, जीरो वन टू फॉल्स, ये सब बाइनरी में ऐसे यूज होता है. ए वन पे है बोला तो ए हाई पे है, तो यहाँ पे ए ए जब वन पे है और बी जब जीरो है, बी जीरो ही है यहाँ पे, तो आउटपुट पे क्या है, वन है, आउटपुट भी हाई पे है. थर्ड केस में ए जीरो पे है, तो ए यहाँ पे जीरो पे आ गया. थर्ड केस में ए जीरो पे है, बी वन पे है, बी हाई पे है, तो आउटपुट भी आपको हाई मिलेगा, यानी आउटपुट भी वन मिलेगा. और जब ए और बी दोनों हाई पे है, ए और बी दोनों हाई पे है, तो आउटपुट भी आपको हाई पे मिलेगा. तो ये हो गया इसका टाइमिंग डायग्राम. तो ए की वैल्यूज कैसे चेंज हो रहे हैं, 0 1 0 1, तो इसलिए ए की वैल्यूज जो है 0 1 0 1. बी के वैल्यूज कैसे चेंज हो रहे हैं, 0 0 1 1, तो 0 0 1 1, और आउटपुट कैसे चेंज हो रहा है, 0 1 1 1, तो 0 1 1 1. So this is called the timing diagram. तो इसमें टाइमिंग डायग्राम में किसी को प्रॉब्लम, या और गेट में किसी को प्रॉब्लम है? No sir. So in this way we have covered OR gate. Now we move on to the NAND gate. अब यहाँ से सिर्फ जो लॉजिकल सर्किट रहता है वो सिर्फ बेसिक गेट्स का ही रहता है, यूनिवर्सल गेट्स और स्पेशल गेट्स, इसका कोई लॉजिकल सर्किट डायग्राम नहीं है.
because these are the three basic gates, and all the other gates are derived from the basic gates. तो इसलिए जो सर्किट डायग्राम रहते हैं वो सिर्फ बेसिक गेट्स के रहते हैं, यूनिवर्सल गेट्स और स्पेशल गेट्स के सर्किट डायग्राम नहीं रहते. हाँ, उसका सिंबल, उसका बुलियन एक्सप्रेशन, उसके ट्रुथ टेबल, टाइमिंग डायग्राम, ये रह सकते हैं. Okay, so now we will move on to universal gate, and that is first universal gate is NAND gate. So NAND gate is AND gate. So this is AND, and this AND stands for NOT. इसका मतलब क्या है कि AND गेट जो आउटपुट दे रहा है एंड गेट, उसको अगर रिवर्स कर दिया, उसको कॉम्प्लीमेंट कर दिया, उसको नॉट कर दिया, तो आपका नैंड गेट बन गया. एंड गेट हमने देखा, एंड गेट का ट्रुथ टेबल भी हमने कल देखा. तो एंड गेट जो आउटपुट दे रहा है अगर उसको रिवर्स कर दिया जाए तो नैंड गेट बन जाता है. जैसे अगर एंड गेट में पहला इनपुट जीरो है तो नैंड गेट का वो क्या कर देगा, जीरो का वन कर देगा. अगर एंड गेट का आउटपुट जो है वो वन है तो नैंड गेट का आउटपुट जो है वो जीरो हो जाएगा. तो एंड गेट का जो आउटपुट है उसको कॉम्प्लीमेंट या उसको रिवर्स या उसको नॉट किया तो आपका नैंड गेट बन गया. इसमें जैसा कि NAND गेट इज मेड अप ऑफ AND गेट एंड NOT गेट. तो AND गेट क्या है, AND गेट का सिंबल है सेमी सर्कल, इसके दो इनपुट्स हैं A एंड B और ये इसका आउटपुट है. अब ये आउटपुट को अगर एक NOT गेट लगाया तो ये आ गया NAND गेट का आउटपुट. ये AND गेट है, ये AND गेट को अगर एक NOT गेट लगा दिया तो ये जो है ये NAND गेट बन जाता है. और इसलिए इसको, इसका जो सिंबल है ये सेमी सर्कल और ये ट्राइंगल का सिर्फ ये छोटा सर्कल, ये लेके इसका सिंबल अगर बनाते बोले तो ये ऐसा है. So, a semicircle and a small circle at the top. ये जो है ये NAND गेट का सिंबल है. AND गेट हमको पता है, AND गेट इज नथिंग बट मल्टीप्लीकेशन. सो AND गेट इज A इंटू बी. लेकिन इसका क्या है, इसका रिवर्स या इसका नॉट अगर करना है तो यहाँ पे A इंटू बी कॉम्प्लीमेंट, दिस इज कॉल्ड कॉम्प्लीमेंट, और A इंटू बी बार जिसको बोलते हैं. लेकिन बार यहाँ पे हम यूज नहीं करेंगे, यहाँ पे हम कॉम्प्लीमेंट यूज करेंगे. तो A इंटू बी कॉम्प्लीमेंट इज द आउटपुट ऑफ NAND गेट. और इसका जो बुलियन एक्सप्रेशन है वो भी कैसा है, Y इज इक्वल टू A इंटू बी इसका कॉम्प्लीमेंट. ओके, अब यहाँ पे जो इनपुट के चार कॉम्बिनेशन रह सकते हैं, जीरो जीरो, जीरो वन, वन जीरो, वन वन. अब ये चार कॉम्बिनेशन के लिए आउटपुट क्या मिलेगा बताओ. जीरो जीरो तो आउटपुट क्या मिलेगा, जीरो इंटू जीरो, आंसर इज जीरो.
बट उसका कॉम्प्लीमेंट तो आउटपुट में आएगा वन. जीरो इंटू वन का नैंड गेट का आउटपुट क्या मिलेगा? वन मिलेगा, क्योंकि जीरो इंटू वन इज जीरो और उसका कॉम्प्लीमेंट इज वन. वन इंटू जीरो का वन, वन मिलेगा. एंड वन इंटू वन का जीरो, जीरो मिलेगा. राइट, करेक्ट. तो ये एंड गेट का जो आउटपुट है उसका कॉम्प्लीमेंट या उसका नॉट अगर किया तो आपको नैंड गेट का आउटपुट मिलता है. और ये ट्रुथ टेबल देख के आप आसानी से इसका टाइमिंग डायग्राम बना सकते हैं. तो टाइमिंग डायग्राम कैसा आएगा इसका? So when A is 0, B is 0, when A is 0, B is 0, output is 1. Output high pay. When A is 0, B is 1. When A is 0, B is 1. So in that case, also output is high. When A is 1, when A is 1, also output is high. And when both A and B are high, then in that case output is zero. So this is the timing diagram of NAND gate. ठीक है, इसमें कोई doubt किसी को? No sir. Okay. Now we move on to next NOR gate. Now we'll see NOR gate. So here also NOR, it is made up of this OR gate and this N stands for NOT gate. So this NOR gate is a combination of OR and NOT gate. Now we'll see the symbol. Now we know the symbol of OR gate. Just like we have seen, this is the symbol of OR gate. These are the two inputs, A and B. And इसको क्या करना है? NOT करना है. तो NOT का जो symbol है, so this is OR gate and this is NOT gate. So NOR gate is a combination of OR gate and NOT gate. So its symbol, जैसे कि हमने NAND gate में किया था, तो ये नॉट गेट का ये जो छोटा सर्कल है ये लिया और इसको यहां पे लगा दिया. यहां पे एक सर्कल लगा दिया तो ये हो गया नॉट गेट का सिंबल. सो और गेट और ऊपर में सर्कल, ये हो गया नॉट गेट का सिंबल. और इसका जो आउटपुट है वो OR गेट के आउटपुट का कॉम्प्लीमेंट, ये हो गया NOR गेट का आउटपुट. तो OR गेट का आउटपुट क्या मिलता है? A प्लस B. और NOR गेट का जो आउटपुट आएगा ये इसका कॉम्प्लीमेंट. सो A प्लस B कॉम्प्लीमेंट इज द बुलियन एक्सप्रेशन फॉर NOR गेट. ठीक है, अब इसका ट्रूथ टेबल देखते हैं. इसका ट्रूथ टेबल देखते हैं. ओके, तो आप बताओ जीरो प्लस जीरो इसका आउटपुट क्या आएगा? नॉर का वन. जीरो प्लस जीरो आंसर इज जीरो और उसका कॉम्प्लीमेंट बोला तो वन.
इसका जीरो वन का वन वन कैसा आएगा? जीरो प्लस वन आंसर वन है, उसका कॉम्प्लीमेंट जीरो जीरो बराबर। यस सर। वन प्लस जीरो का आंसर वन है और उसका कॉम्प्लीमेंट जीरो, और वन प्लस वन इसका भी आंसर वन है और उसका कॉम्प्लीमेंट जीरो, कॉम्प्लीमेंट जीरो। तो ये जो है ये नॉर गेट के आउटपुट है, और इस हिसाब से आप टाइमिंग डायग्राम बना सकते हैं। टाइमिंग डायग्राम ट्रुथ टेबल को देख के बनाना बहुत आसान है। ओके, जैसे इनपुट है उस तरह से आउटपुट करना है। इनपुट लो है तो आपको जीरो पे लाइन ड्रॉ करनी है, इनपुट हाई है तो आपको थोड़ा सा एक ऊपर डिस्टेंस में आपको लाइन ड्रॉ करनी है। तो ट्रुथ टेबल देख के टाइमिंग डायग्राम बनाना ये आपको जमेगा। इसमें कोई प्रॉब्लम है किसी को? ट्रुथ टेबल देख के टाइमिंग डायग्राम बना सकते हो? यस सर। ओके, अगर नहीं बना सकते तो आप बताओ, एक बार हम फिर से देख लेते हैं। ओके, एनीबॉडी हु डजंट नो हाउ टू मेक टाइमिंग डायग्राम बाय लुकिंग एट द ट्रुथ टेबल, सर प्लीज रिपीट वन टाइम इन शॉर्ट। ओके, सो ये ट्रुथ टेबल अभी हमने नॉर गेट का बनाया, अब इसका जो टाइमिंग डायग्राम हम बनाते हैं। टाइमिंग डायग्राम क्या है? ये एक्स एक्सिस पे टी है और वाई एक्सिस पे पहला इनपुट ए। ओके, इसमें तीन ग्राफ बोल सकते हैं, ठीक है? ये हॉरिजॉन्टल लाइन टाइम की, ये टाइम की, ये टाइम की। ये पहला जो ग्राफ है वो पहले इनपुट के लिए, दूसरा जो ग्राफ है वो दूसरे इनपुट के लिए, और तीसरा जो ग्राफ है वो आउटपुट के लिए रहता है। अब ये इसके y एक्सिस पे a है यानी पहला इनपुट, इसके y एक्सिस पे b है यानी दूसरा इनपुट, और इसके y एक्सिस पे है आउटपुट। तो इनपुट के वैल्यूज क्या है? पहले पहला जो अपना रो है उसमें इनपुट की वैल्यूज क्या है? जीरो जीरो। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहां से यहां तक जीरो पे लाइन ड्रॉ करेंगे। ए जीरो है, बी भी जीरो है, तो बी का भी जो इनपुट वैल्यू है वो क्या है? जीरो है। और ये दोनों जीरो के लिए आउटपुट क्या है? वन है, आउटपुट हाई है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ऊपर में लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है? सेकेंड रो में ए जीरो है तो ये जीरो वाली लाइन कंटिन्यू करेंगे। देन बी वन है तो बी क्या करेंगे? हाई करेंगे, यहाँ पे बी हाई करेंगे। आउटपुट क्या है? जीरो है यहाँ पे, तो आउटपुट में ये दूसरा वाला जो कॉलम है, दूसरा कॉलम, उसमें आउटपुट जो है वो जीरो पे रहेगा। तीसरा रो जो है ये तीसरे कॉलम में आपको एडजस्ट करना है। तीसरे कॉलम में ए का वैल्यू क्या है? वन है, तो ए का वैल्यू आपको क्या करना है? वन रखना है, ए का वैल्यू वन रखना है। Then, B zero है, तो तीसरे कॉलम में B क्या करना है? B को जीरो रखना है, और आउटपुट क्या है? जीरो है, तो तीसरे कॉलम में आउटपुट भी क्या रहेगा? जीरो रहेगा। देन चौथा रो की वैल्यूज आपको चौथे कॉलम में एडजस्ट करनी है। तो A वन है तो A चौथे कॉलम में कंटिन्यू किया, A वन। B भी वन है तो चौथे कॉलम में B वन किया, और आउटपुट क्या है? जीरो है, तो आउटपुट यहां पे जीरो है। तो ये है टाइमिंग डायग्राम। ट्रुथ टेबल को देख के टाइमिंग डायग्राम जो है आप आसानी से बना सकते हैं।
तो इसमें अभी कोई डाउट है? नो सर। तो ये हो गए हमारे यूनिवर्सल गेट, यूनिवर्सल गेट हमारे अभी कंप्लीट हो गए। नाउ वी मूव ऑन टू द स्पेशल गेट्स। हेलो यस सर, सर और गेट में 1+1 कितना आएंगे सर? 1+1 वन आएगा, उसमें जो बुलियन अलजेब्रा नहीं लगाना है, बुलियन अलजेब्रा नहीं लगाना है, 1+1 जो है वो वन ही आएगा। उसका जो लॉजिकल सर्किट डायग्राम जो मैंने बताया था, बनाया था, उसमें अगर दोनों स्विचेस क्लोज है तो भी सर्किट कंप्लीट हो रहा है, एलईडी ग्लो हो रहा है, ओके? तो इसलिए उसका आउटपुट जो है वो वन आएगा। वहां पे बुलियन वो जो अपन ने ये देखा था अरिथमेटिक ऑपरेशंस, वो अरिथमेटिक ऑपरेशंस नहीं लगाना है, ये लॉजिक गेट्स है, तो वो दोनों को मिक्स मत करो। यहाँ पे जो सर्किट डायग्राम है वो तो सर्किट डायग्राम से आप आउटपुट डिसाइड करो। अगर आपको कोई कंफ्यूजन होता है एंड गेट या और गेट में, तो एंड गेट में दो स्विचेस सीरीज में लगा के आप एलईडी ग्लो होता है या नहीं होता है वो इमेजिन करो, और गेट में दो स्विचेस जो है वो पैरेलल में लगा के एलईडी ग्लो होगा या नहीं होगा वो इमेजिन करके आप उसका ट्रूथ टेबल बना सकते हो। उसमें आपको बुलियन अलजेब्रा नहीं लगाना है, अपना वो बाइनरी अरिथमेटिक नहीं लगाना है, बाइनरी अरिथमेटिक वहां पे नहीं लगाना है। आपको उसका लॉजिकल सर्किट देख के ही आपको आउटपुट डिसाइड करना है, ओके? ओके सर। ओके राइट। तो जो सर्किट है लॉजिकल सर्किट उसको ध्यान में रखते हुए आप आउटपुट डिसाइड करो। आप उसमें अगर बाइनरी अलजेब्रा अगर या बाइनरी अरिथमेटिक ऑपरेशंस अगर उसमें लगाओगे तो बाइनरी अरिथमेटिक में 1+1 आंसर इज 0, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, 1+1 इज 1, ओके? तो ये दोनों चीजें अलग है, उसको आपस में मिक्स मत करो, ठीक है? तो इसलिए गेट्स का आउटपुट ध्यान में रखने के लिए जो सर्किट डायग्राम है वो बहुत काम का है, ओके? तो आपको और का आउटपुट क्या मिलेगा और के केस में या एंड के केस में आउटपुट क्या मिलेगा, तो वो सर्किट डायग्राम को इमेजिन करके आप आसानी से आउटपुट जो है वो पता कर सकते हैं। ओके, नाउ वी मूव ऑन टू द स्पेशल गेट्स, दैट इज XOR एंड XNOR। तो सबसे पहले XOR देखते हैं, ठीक है? आगे बढ़ने का या और अगर डाउट होगा तो हम फिर से बेसिक गेट्स और यूनिवर्सल गेट्स देख सकते हैं। नो डाउट, ओके, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, स्पेशल गेट्स। स्पेशल गेट्स का पहला जो है दैट इज XOR। XOR में जो X है ये है एक्सक्लूसिव, इसको बोलते हैं एक्सक्लूसिव, एक्सक्लूसिव। अब ये एक्सक्लूसिव क्या है ये हम थोड़ा बाद में देखेंगे, इसका पहले सिंबल देख लेते हैं। एक्सक्लूसिव और का जो सिंबल है ये और का सिंबल बना दिया, इसको और एक कर्व लगाना है, ये और के सिंबल को और एक कर्व लगाना है, और ये इसके दो इनपुट हो गए ए एंड बी, और ये इसका आउटपुट हो गया
ये है XOR का सिंबल। और के सिंबल को एक और कर्व यहाँ पे जोड़ दिया तो ये हो गया XOR का सिंबल। अब इसका बुलियन एक्सप्रेशन क्या है? अब और बोला तो क्या है, ए प्लस बी। अब इसका जो बुलियन एक्सप्रेशन है इसमें ये प्लस को ऐसा सर्कल कर दिया, ये प्लस को सर्कल कर दिया। सो वाई इज इक्वल टू ए प्लस इन सर्कल बी, ये हो गया इसका बुलियन एक्सप्रेशन। अब इसका आउटपुट क्या आएगा देखो, इसका आउटपुट मैं लिख देता हूं फिर बाद में एक्सप्लेन करता हूं कि आउटपुट कैसा है। ये इसका ट्रूथ टेबल है, किसका? XOR का। अब ये ट्रूथ टेबल देख के आपको कुछ लॉजिक डेवलप हो रहा है क्या कि ये आउटपुट कैसा आया? इस पे 2 मिनट सोचो कि ये आउटपुट कैसे आए, इसमें आपको क्या रिलेशन दिख रहा है, इनपुट और आउटपुट में क्या रिलेशन दिख रहा है, आप कुछ लॉजिक डेवलप कर पाते हो क्या? देखो बोले एनीबडी, सर बाइनरी एडिशन का आंसर है वो जो अपने स्टार्टिंग में किया था जिसमें 1+1 0 होता है विद कैरी 1। लेकिन जैसा इसमें दोनों का कोई रिलेशन नहीं है, अभी लास्ट क्वेश्चन के आंसर में मैंने बताया कि दोनों को मिक्स मत करो, बाइनरी अरिथमेटिक ऑपरेशंस और लॉजिक गेट का आउटपुट इन दोनों को मिक्स मत करो। पहले लॉजिक वैसा बराबर है कि अगर आपने अरिथमेटिक बाइनरी अरिथमेटिक के हिसाब से 0+0 = 0, सो व्हेन वी आर हैविंग सेम इनपुट्स वी आर गेटिंग 0 आउटपुट। हाँ यस, दिस इज काइंड ऑफ करेक्ट ऑब्जर्वेशन। So, if the inputs are same, both A and B, both are 0, 0, so in that case, you'll get 0. When the inputs are 1, 1, you'll get the output as 0. So, when both the inputs are same, so in that case, you will get the output as 0. And when there are two different inputs, in that case, it will give the high output. Okay? So this is exclusive case of OR. इसमें exclusive cases है, इसमें either A और B 1 है, यानी दोनों same नहीं है, इसमें A 0 है, B 1 है, so this is exclusive case of OR and that is why you will get output as 1. So this is also exclusive case of OR, जिसमें कि A 1 है, B 0 है, उस केस में आपको आउटपुट है। तो इसका मतलब क्या है कि जब एक्सक्लूसिव केसेस है यानी इनपुट जो है वो डिफरेंट है उस केस में आपको आउटपुट मिलेगा, अगर इनपुट सेम है तो आपको आउटपुट नहीं मिलेगा। ओके, सो दिस इज द कंसेप्ट ऑफ ऑर गेट। तो उसमें जो दोनों इनपुट वैल्यूज है वो अगर एक्सक्लूसिव अलग अलग है, एक्सक्लूसिव का क्या मीनिंग है कि बिल्कुल हटके वो एक दूसरे के साथ बराबर नहीं है, ये एक्सक्लूसिव केस है। ओके, ये दोनों अलग अलग है तो इस केस में ही आपको आउटपुट मिलेगा, अदरवाइज सेम रहा तो आपको आउटपुट नहीं मिलेगा।
ठीक है, ये क्लियर है? एक्सक्लूसिव और का? यस सर। ओके। नाउ वी मूव ऑन टू, इसका इसका टाइमिंग डायग्राम आप बना सकते हो। ये ट्रुथ टेबल के हिसाब से आप इसका टाइमिंग डायग्राम मैं आप पे छोड़ देता हूँ कि आप जो है इसको आराम से बना लोगे, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है किसी को। टाइमिंग डायग्राम आप ट्रूथ टेबल को देख के आसानी से बना सकते हो, तो इसलिए हम टाइमिंग डायग्राम पे और टाइम जो है वो नहीं देते हैं। अभी हम नेक्स्ट जो लास्ट गेट है वो लास्ट गेट देखते हैं, दैट इज एक्सक्लूसिव नॉर। एक्स नॉर, अब ये एक्सक्लूसिव नॉर में अगेन दिस इज नॉर, सॉरी दिस इज और गेट। दिस एन स्टैंड्स फॉर नॉट गेट, दैट मीन्स दिस एक्सक्लूसिव नॉर इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ और एंड नॉट। ओके, तो ये जो है ये एक्सक्लूसिव और का सिंबल है। अगर इसको ये अगर नॉट गेट लगा दिया तो ये हो जाता है एक्सक्लूसिव नॉट। तो यहाँ पे क्या किया हमने, एक सर्कल लगा दिया छोटा, तो ये हो गया इसका एक्सक्लूसिव नॉट। तो ये जो सिंबल है इसमें सामने में एक छोटा सर्कल अटैच कर दिया, तो ये हो जाता है एक्सक्लूसिव नॉर केस। ओके, और इसका जो आउटपुट सॉरी इसका जो बुलियन एक्सप्रेशन है, ये बुलियन एक्सप्रेशन में क्या चेंज करना पड़ेगा? कॉम्प्लीमेंट करना पड़ेगा। ये जो सेम एक्सप्रेशन है ए इन सर्कल प्लस बी, इसको कॉम्प्लीमेंट कर दिया तो ये इसका बुलियन एक्सप्रेशन आ जाएगा। अच्छा, इसके आउटपुट में क्या आएगा, आउटपुट बता सकते हो इसका क्या रहेगा एक्सक्लूसिव नॉर का? सेम है तो आउटपुट हाई रहेगा, और अगर डिफरेंट है तो लो रहेगा। राइट, तो इसका मतलब क्या है कि जहां पे जीरो है वहां पे एक्सक्लूसिव नॉर पे वन रहेगा, और जहां पे वन है वहां जीरो रहेगा। तो जीरो जीरो बिकम्स वन, जीरो वन बिकम्स जीरो, वन जीरो बिकम्स जीरो, एंड वन वन बिकम्स वन। तो जहां पे सेम इनपुट है वहां पे आपको हाई आउटपुट मिलेगा, और जहां पे अलग अलग इनपुट्स है वहां पे जीरो मिलेगा। ओके, तो ये कंसेप्ट है स्पेशल गेट्स का। तो यहाँ पे हमने जितने भी लॉजिक गेट्स है, सातों लॉजिक गेट्स का सिंबल, उसका लॉजिकल सर्किट, उसका ट्रुथ टेबल, बुलियन एक्सप्रेशन, टाइमिंग डायग्राम्स हमने कवर किए। अभी ये जो लॉजिक गेट्स है, ये लॉजिक गेट्स को यूज करके हम अलग अलग लॉजिकल ऑपरेशंस परफॉर्म कर सकते हैं। ओके, अब इसको किस तरह से हम यूज करेंगे वो हम नेक्स्ट लेक्चर्स या आने वाले लेक्चर्स में हम इसको देखेंगे। तो एक दूसरा एक ये चीज कि आज यूनिट नंबर टू पे टेस्ट है, क्विज है, मैंने कल मैसेज डाला था। तो आज जो है 6:30 to 7 ये टाइमिंग पे हम टेस्ट लेने वाले, क्विज लेने वाले। ठीक है, तो टाइमिंग से रिलेटेड किसी को कोई इशू? इनिशियली 4:30 to 5 का टाइमिंग रखा था, तो फिर कुछ स्टूडेंट्स का ये आया था कि तब उनके कुछ सीआरटी के क्लासेस वगैरह है, तो इसलिए 6:30 to 7 ये क्विज नंबर टू आज कंडक्ट होगा। तो आप जो है उसमें पार्टिसिपेट करो। तो टाइमिंग से रिलेटेड किसी को कोई इश्यू अगर होगा तो अभी बता दो, अदरवाइज वी स्टिक टू 6:30 to 7 टाइम। ओके, नो प्रॉब्लम? यस सर, नो प्रॉब्लम। सो
Now we quickly see how these logical operations and logical Boolean expressions will be converted into circuits. एक एक्सप्रेशन अगर ऐसा दिया है y इज इक्वल टू a इंटू बी प्लस बी इंटू सी, ये एक्सप्रेशन है, इसको हमको लॉजिकल गेट्स के सर्किट डायग्राम में रिप्रेजेंट करना है. ओके तो यहां पे इसका सर्किट डायग्राम कैसा बनेगा देखो. अब यहाँ पे क्या है, दो चीजों का मेन एडिशन है यहाँ पे, ये वाले इसका और ये वाले इसका क्या है, एडिशन है. सो एडिशन है बोला तो यहाँ पे क्या आएगा, एक और गेट आएगा. ओके यहाँ पे और गेट आएगा और इसके आउटपुट में वाई मिलेगा. ठीक है तो ये हो गया और गेट. अब ये और गेट का एक ब्रांच जो है वो क्या है, a इंटू बी है, यानी इसका जो इनपुट है ये क्या है, a इंटू बी है. इसका मतलब क्या है, यहाँ पे एक एंड गेट है और ये एंड गेट का आउटपुट जो है वो इसके इनपुट में जा रहा है, और ये एंड गेट के जो दो इनपुट है वो क्या है, एक a है और एक क्या है, b है. तो यहाँ पे ए एंड बी इसका एंड गेट है, तो इसके आउटपुट में क्या मिल रहा है, ए इंटू बी, और ये ए इंटू बी जो है ये और गेट में जा रहा है, तो आउटपुट में पहले तो ए इंटू बी मिला. अब दूसरी ब्रांच में क्या है, बी इंटू सी है, तो दूसरी ब्रांच में भी एक एंड गेट है, उसका एक टर्मिनल बी का है और एक टर्मिनल जो है वो सी का है. तो इसके आउटपुट में क्या मिला, बी इंटू सी. ठीक है इसके आउटपुट में क्या मिला, बी इंटू सी, और ये बी इंटू सी और ये ए इंटू बी इसका क्या हो रहा है, एडिशन हो रहा है. ओके तो ये जो बुलियन एक्सप्रेशन है, ये बुलियन एक्सप्रेशन इसका जो इक्विवेलेंट सर्किट डायग्राम है या इक्विवेलेंट गेट डायग्राम है वो इस तरह से है. ओके तो ये बुलियन एक्सप्रेशन से सर्किट डायग्राम में कन्वर्जन, इसमें किसी को कोई डाउट है कि ये कैसा किया, हम इसको एक बार फिर देख लेते हैं. ये आउटपुट में मेन जो ऑपरेशन है वो क्या है, एडिशन है. तो यहाँ पे हमने एक और गेट ले लिया क्योंकि एडिशन के लिए और गेट यूज होता है. अब ये और गेट में पहला जो इनपुट है वो क्या है, ए इंटू बी है. सो ए इंटू बी है यानी यहाँ पे एक एंड गेट है, ये एंड गेट के जो इनपुट टर्मिनल है वो ए एंड बी है. तो ये ए एंड बी मिलके ये ए इंटू बी हो गया. दूसरा जो इनपुट है और गेट के लिए वो बी इंटू सी है, यानी यहाँ पे भी एक एंड गेट आ गया जिसका कि एक टर्मिनल जो है बी है और दूसरा टर्मिनल सी है, तो इसका आउटपुट बी इंटू सी आ गया है. और ये ए इंटू बी एंड बी इंटू सी इन दोनों का एडिशन किया तो आपको ये आउटपुट में ये एक्सप्रेशन मिल रहा है. ओके तो दिस इज हाउ द बुलियन एक्सप्रेशन कैन बी कन्वर्टेड इनटू गेट सर्किट. ठीक है अब इसके एप्लीकेशंस और आने वाले लेक्चर में हम देखेंगे, बड़े बड़े बुलियन एक्सप्रेशंस रहेंगे उस पर इक्विवेलेंट गेट सर्किट और फिर उसका सिंप्लीफिकेशन क्या रहेगा वो हम सब देखेंगे. So I think we should stop over here. Do participate in quiz 2, which is based on unit number 2, from 6:30 to 7. Okay. So thank you very much for attending this class. Have a nice day. Stay safe. Stay healthy. Thank you. Thank you, sir. Omkar, attendance ले लेना. Omkar. हाँ, sir.